उत्पल स्तोत्रावली अंदर आप श्लोक है श्रीमान उत्पल देवन वोनमुत हितम नवत पारमेश्वरम शक्यते गणितुम पारमेश्वरम हितम नवत शक्यते गणितुम परमेश्वर सो चेष्टा सह हेकि न कह समझित तमिस क्या आसान करो सह स्वतंत्र तमिस यह खुश कर कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम समर्थ स ईश्वर विधिपूर्वक क्या काम करे अविधिपूर्वक क्या काम करे उल्टे कर सही गो ईश्वर।